सब्सक्राइब करिए टेकी यासर यूट्यूब चैनल को, साथ में लगा बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको मिले मेरे वीडियोस के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। हेलो गाइस, वेलकम टू टेकी यासर यूट्यूब चैनल। और गाइस फाइनली द मोस्ट अवेटेड स्मार्टफोन जिसका मैं बहुत ही ज़्यादा वेट कर रहा था, जो कि है Honor 8X, मेरे पास आ चुका है। इसे मैंने परचेस करा था अमेजोन से। 10% का ऑफ मैंने यहाँ पर ICICI के कार्ड से जो यहाँ पर जो ऑफर चल रहा था उससे लिया था। तो मुझे लगभग यहाँ पर ये पड़ा है 13,500 की प्राइस पॉइंट पे। और आज की इस वीडियो में मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग बताऊंगा और बताऊंगा डिटेल में आपको यहाँ पर क्या कुछ अंदर कंटेंट देखने को मिलता है, साथ में इसके ऑडियो क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी और सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। और कैमरा सैंपल्स भी आपको एंड में बता दूंगा। तो इसी बात पे कर देना एक वीडियो को लाइक। ये वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं हम 1000 लाइक्स का। आई होप कि यहाँ पर आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये है हमारे पास फाइनली आ चुका है Honor 8X का रिटेल बॉक्स। आप देख सकते हो यहाँ पर Honor 8X का डिज़ाइन दिया हुआ है और ये मैंने ब्लू कलर में इसे परचेज़ करो। यहाँ पर ये अमेजोन से परचेज़ करा था। साथ में कुछ स्पेसिफिकेशन आपको यहाँ पर ऊपर मेंशन करे गए, आप यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर सील लगी हुई है और यहाँ पर कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। और बहुत सारे लोग यार यहाँ पर ये पूछते हो, तो भाई देख लो क्या कुछ यहाँ पर आपको सार वैल्यू वगैरह देखने को मिलती है हेड के लिए भी, और सारी चीज़ आप देख सकते हो। तो चलिए जल्दी से इसकी यहाँ पर हम सील को खोल लेते हैं और देख लेते हैं हमें क्या कुछ यहाँ पर बॉक्स में देखने को मिलता है रिटेल यूनिट में Honor 8X के, जो कि ये डिवाइस का मैं पर्सनली यहाँ पर बहुत ही वेट कर रहा था। तो अब इसे रख देते हैं यहाँ पर और देख लेते हैं हमारे डिवाइस कैसा निकलता है। तो ये है Honor 8X ब्लू कलर में, क्या बात है। तो चलिए इसे तो हम देख लेते हैं, जब तक कि इसे साइड में रख देता हूँ। बट जब तक कि यहाँ पर और बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं रिटेल बॉक्स के। तो यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर पिन तो दिख रही थी। तो यहाँ पर आपको एक केस मिल जाता है, अच्छी खासी चीज़ें दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाती है। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं, इसे हम साइड में रख देते हैं। और अभी के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो आपको कुछ मैनुअल्स वगैरह, वारंटी कार्ड वगैरह दिया हुआ है। तो आपको पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो। साथ में यहाँ पर आपको एक सिलिकॉन का केस दिया हुआ है। चलो देख लेते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है, क्योंकि यार Realme वाले की मुझे क्वालिटी बहुत ही बढ़िया लगती है। और ये भी एक अच्छी क्वालिटी का है, बहुत मोटा नहीं बोलूँगा बट डिसेंट इनफ यहाँ पर इनिशियल के लिए ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का केस मिल जाता है, इसे साइड में रख देते हैं। चार्जर देख लेते हैं हम। यहाँ पर Huawei की ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो 5 वोल्ट 2 एम्पियर का है और मेड इन चाइना लिखा हुआ है। USB केबल की बात करें तो ये तो USB है, आपको मैं निकाल के ही बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो माइक्रो USB आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए सारी चीज़ों को यहाँ पर हम एक बार साइड में रख देते हैं और आ जाते हैं हमारे मेन डिवाइस की तरफ। तो गाइस ये है हमारा Honor 8X ब्लू कलर में। आप देख सकते हो यार फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया लग रही है। और हाथ में लेते साथ ही इनिशियल इंप्रेशन में बोल सकते हो एक प्रीमियम डिवाइस यहाँ पर फील हो रहा है। और यहाँ पर ये स्टिकर को निकाल लेते हैं। यहाँ पर ओहो ये तो फट रहा है। तो यहाँ पर यार कैसा स्टिकर लगा के दिए हुए। चलिए इसे हम साइड में रख देते हैं निकाल के। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये है रियल ब्यूटी। बिलीव मी यार बहुत ही गजब का लग रहा है। और ये देख सकते हो आप, ये पैटर्न दिख रहा है अलग से, AI कैमरा लिखा हुआ है यहाँ पर, कैमरा वगैरह। और देख सकते हो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का डिज़ाइन देखने को मिलता है। अगर हम फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पर आपको 6.5 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको एक ईयर पीस देखने को मिलता है, फ्रंट फेसिंग कैमरा है और सेंसर्स वगैरह दिए गए हैं। और आपको बता दूँ यहाँ पर प्री अप्लाइड स्क्रीन गार्ड पहले से लगा हुआ है, जो कि अच्छी बात लगी मुझे कि आपके फ़ोन पर स्क्रैचेस नहीं आएंगे जब तक कि आप टेम्पर्ड वगैरह नहीं लगाते हो। तो स्क्रीन गार्ड आपको देखने को मिल जाता है। राइट साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन मिलता है, पावर ऑन एंड ऑफ का बटन मिलता है, बाकी पूरा प्लेन है। लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो सिम इजेक्टर आपको देखने को मिल जाता है, ट्रे। अब इसे खोल के देख लेते हैं क्या हमें कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इसे निकाल लेते हैं। तो निकालने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाता है, जो कि एक अच्छी बात है। टॉप की बात करें तो यहाँ पर आपको सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन मिलता है। बॉटम में आपको मेन माइक्रोफोन मिलता है, 3.5 mm हेडफोन जैक है। 3.5 mm हेडफोन जैक के साथ में यहाँ पर आपको माइक्रो USB का पोर्ट मिलता है। यहाँ पर आपको स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाती है। बैक साइड से आप देख सकते हो डुअल कैमरा का सेटअप दिया हुआ है। ये Honor का यार ये बहुत ही गजब का लगता है ये कैमरा प्लेसमेंट। और यहाँ पर आपको फ्लैश है, AI कैमरा लिखा हुआ है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दी गई है, Honor की यहाँ पर ब्रांडिंग दी गई है। तो चलिए जल्दी से मैं इसे बूटअप कर लेता हूँ और आपको जल्दी से एक
स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। ये है हमारा Honor 8X। यहाँ पर आपको 6.5 इंच का एक डिस्प्ले मिलता है, 91% स्क्रीन टू बॉडी रेशो के साथ में फुल HD डिस्प्ले रेजोल्यूशन है। साथ में किरिन का 710 देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको 4 GB की रैम 64 GB की स्टोरेज मिलती है। साथ में यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरा का सेटअप दिया हुआ है, 20+2 मेगापिक्सल का। फ्रंट फेसिंग कैमरा आपको 16 मेगापिक्सल का मिलता है। बैटरी लाइफ आपको 3750 mAh की मिलती है। साथ में आपको सारे फिंगरप्रिंट स्कैनर, फेस अनलॉक, सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो ये है हमारा यहाँ पर Honor 8X। अब मैं इसे बूटअप कर लेता हूँ, अपनी सारी डिटेल्स वगैरह डाल देता हूँ, थोड़ा बहुत यूज़ करता हूँ, फिर अपने इनिशियल इंप्रेशन, कैमरा सैंपल्स वगैरह आप लोगों के साथ में शेयर करूँगा। सो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपनी सारी चीज़ें डाल दिया, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी सेट कर दिया हो और फेस अनलॉक वगैरह भी सेट कर दिया हो। अब मैं अपने इनिशियल इंप्रेशन आप लोगों के साथ में शेयर करता हूँ। यह सबसे पहली बात, यार ये फ़ोन दिखने में बहुत ही कमाल का दिख रहा है, आप देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया है। और इन हैंड फील की बात करें तो इन हैंड फील डेफिनेटली ये थोड़ा बड़ा डिवाइस है, वन हैंड यूज़ तो यार पॉसिबल ही नहीं है। थोड़ा 6.5 इंच का डिस्प्ले है, बट स्क्रीन टू बॉडी रेशियो अच्छा है, 91% का है। चिन यार एकदम बारीक सी है, आप बोल सकते हो जो फ्लैगशिप फ़ोन में आता है उसी की तरह है। और जो ऊपर भी जो आपके जो बेजल्स है वो बहुत ही कम है, नहीं के बराबर है, तो इसलिए 6.5 इंच का डिस्प्ले बहुत बड़ा भी नहीं लग रहा है। बट अगर हम वेट डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें वो तो अच्छा करा है, बट ये ग्लास, दोनों टाइप का आपको ग्लास मिलता है और ये फ्रेम मेटेलिक की है, तो यहाँ पर जो डिवाइस का वेट है वो थोड़ा हैवी लग रहा है। अगर आप Realme 2 Pro से कंपेयर करते हो तो डेफिनेटली ये थोड़ा हैवी डिवाइस है। और डिस्प्ले की बात करें तो इनिशियल इंप्रेशन अच्छा लग रहा है। बाकी मैं अभी आपको बता देता हूँ यहाँ पर UI के बारे में, तो इमोशन UI पे ये रन करता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ रिटेल बॉक्स में आपको स्टोरेज वगैरह कितनी मिलती है। अगर आप स्टोरेज में जाओगे, अभी तक मैंने कुछ भी ब्लोटवेयर भी डिलीट नहीं करा हूँ, ना ही मैंने कुछ इसमें डाला हूँ, तो आउट ऑफ द बॉक्स आपको 53 GB यहाँ पर आपको फ्री देखने को मिलेगी, जो कि मेरे हिसाब से एक अच्छी बात है। साथ में यहाँ पर अभी मैं आपको बता देता हूँ एंड्रॉइड वर्जन और UI के बारे में। तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हो इमोशन UI यहाँ पर लिखा हुआ है। साथ में यहाँ पर आपको इमोशन UI 8.2 देखने को मिलता है। एंड्रॉइड वर्जन ओरियो 8.1 दिया हुआ है। हाई सिलिकॉन किरिन का 710 का चिपसेट है। और साथ में 1 सितंबर का सिक्योरिटी पैच आपको आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलेगा रिटेल यूनिट में। अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर। सबसे पहले तो फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करते हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर मैं बंद स्क्रीन टैब अनलॉक, टैब अनलॉक, टैब अनलॉक, टैब अनलॉक, टैब अनलॉक, टैब अनलॉक, इंस्टेंटली खुल जाता है। अब फेस अनलॉक की बात करते हैं, मेरी उंगली सारी नीचे है। अब आप देख सकते हो, ये मैं नहीं देख रहा हूँ, अब मैं देखता हूँ, देख सकते हो, देखते साथ ही मतलब खुल रहा है। ये लॉक स्क्रीन पे भी नहीं जा रहा है, सीधा यहाँ पर ये कर रहा है। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो हल्का सी डिले है, बट बहुत ही आप बोल सकते हो एक हिसाब से अच्छा ही है। यहाँ पर फास्ट खुल रहा है, यहाँ पर फेस अनलॉक का भी फीचर। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक यहाँ पर आपको कोई भी शिकायत नहीं होने वाली है। अब मैं आपको इसकी वीडियो क्वालिटी बता देता हूँ एक बार, आपको जो 6.5 इंच का डिस्प्ले है वो कैसा आपको देखने को मिलता है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको वीडियो क्वालिटी मिलती है। पिंच हम फुल स्क्रीन पे आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको कुछ ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। व्यूइंग एंगल की बात करें तो वो भी यहाँ पर अभी के लिए अच्छी मिल रही है, आप देख सकते हो। डेफिनेटली जो 6.5 इंच का डिस्प्ले यार, ये वीडियो देखने में तो बहुत ही कमाल का रहने वाला है और गेमिंग में भी शायद आपको बहुत ही बढ़िया यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आपको जो डिस्प्ले ये थोड़ा पंची कलर देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हो। तो कुछ इस तरीके की आपको वीडियो क्वालिटी देखने को मिलती है। अब मैं आपको यहाँ पर इसकी ऑडियो क्वालिटी के बारे में बता देता हूँ। चलिए हम अपनी वीडियो ही खोल लेते हैं कोई भी। तो यहाँ पर ये आज वाली वीडियो खोल लेते हैं, चलिए इसे खोल लेते हैं। सब्सक्राइब करिए टेकी हासिल यूट्यूब चैनल को, साथ में लगा बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको मिले मेरे वीडियोस के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। एडवांस वेलकम टू टेकी हासिल यूट्यूब चैनल। और गाइस लेनोवो के 2 नए स्मार्टफोन लॉन्च हुए, आप सभी को पता है। लेनोवो E5 जो कि बजट सेगमेंट का फोन है और 9-10 हज़ार की रेंज में लेनोवो ने लॉन्च कर दिया अपना लेनोवो K9 हमें प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक 10 हज़ार की रेंज में क्यों और इंडिया के लिए स्टार्ट कर लेते हैं। और सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं लेनोवो। सो गाइस जैसे कि आपने देखा यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके की साउंड क्वालिटी मिलेगी। अब यहाँ पर आ जाते हैं हम इसके कैमरे की तरफ, क्योंकि यहाँ पर आपको 20+2 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। तो इनिशियली मैं यहाँ पर टेस्ट करके आपको स्पीड वगैरह बता देता हूँ। ये हमने एक तो लाइटिंग वगैरह अच्छी है, बट यहाँ पर भी टेस्ट कर लेते हैं। हम इसे फोकस करें, टैब स्पीड जो है वो काफ़ी फास्ट है, देख सकते हो आप गोलियाँ चल रही है।
और यहाँ पर आप देखते हैं यहाँ पर डिटेलिंग, तो डिटेलिंग भी अभी के लिए यहाँ पर बहुत ही अच्छी लग रही है। बाकी अब मैं इसके कुछ सैम्पल्स पिक्चर वगैरह लिया हूँ, मैं आपको स्क्रीन पे बता रहा हूँ। ये आप सबसे पहले तो देख सकते हो रेयर कैमरा से कुछ सैम्पल्स लिया हूँ। अभी ये शाम का टाइम है और इनिशियल इंप्रेशन के हिसाब से मुझे यहाँ पर ये सैंपल्स अच्छे लग रहे हैं। बाकी इन डिटेल इसका कैमरा रिव्यू मैं जल्दी आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। बाकी अभी के लिए यहाँ पर इनिशियल इंप्रेशन के हिसाब से कैमरा इज़ लुकिंग डिसेंट। तो यहाँ पर गाइस आप लोगों को यहाँ पर कैमरा सैंपल्स मैंने बता दिया और बाकी सारी चीज़ें बता दिया हूँ। बाकी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको Honor 8X के रिगार्डिंग कौन कौन सी वीडियो देखना है और आपको ये डिवाइस के बारे में क्या डाउट है मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। आई होप कि मेरी तरफ से आपको वीडियो पसंद आई होगी। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।